एक मासूम जान ऊंचाई पर फंसी थी, डरी हुई आंखें, कांपती सांसें, और नीचे एक फरिश्ता। वो आदमी जानता था, एक चूक और सब खत्म। पर उसके इरादे फौलाद से भी मजबूत थे। धीरे धीरे हर खतरे को पार करता गया। ना डर, ना लालच, सिर्फ इंसानियत। हर सेकंड जैसे मौत से होकर रहा हो। फिर आया वो पल जब उसने उस नन्ही सी जान को थाम लिया। सिर्फ एक बिल्ली नहीं, एक उम्मीद बचाई गई थी। क्योंकि असली हीरो कैमरों में नहीं, ऐसे पलों में मिलते हैं